بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه محترم حضرين آیت الکرسی کے معنی اور مطالب پر ہم گفتگو کر رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ قرآن کی اس عظیم الشان آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کی زبردست ناقابل انکار دلیلیں موجود ہیں جنہیں کوئی بھی دنیا کا انصاف پسند انسان اگر سمجھ لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو عبادت اور پوجا کے لائق ہرگز نہیں سمجھ سکتا. اللہ اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، وہ زندہ ہے اور قائم اور تھامنے والا ہے، بذات خود قائم اور لوگوں کو پوری کائنات کو تھامنے اور چلانے والا ہے. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اسے اوم اور نیند چھوتی بھی نہیں، آتی بھی نہیں. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب کا مالک، سب کا اختیار رکھنے والا صرف اور صرف وہی ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اس کے پاس، اس کے سامنے اس کی اجازت کے بغیر سفارش کر سکے. ہم اس قدر پہنچے تھے اور شفاعت سے متعلق تھوڑی سی باتیں میں نے عرض کی تھی کل کے درس میں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت شان کا یہ عالم ہے کہ کائنات کی کوئی شخصیت، کوئی ہستی، وہ کتنا بھی مقرر ہو، کتنے بھی اعلیٰ مقام اور مرتبے کا ہو، رب العالمین کے سامنے وہ بغیر اس کی اجازت کے کلام نہیں کر سکتا، بغیر اس کی اجازت کے کسی کی سفارش نہیں کر سکتا. اللہ کا یہ حیبت ہے، یہ عظمت ہے کہ اس کے آگے کوئی نہیں بڑھ سکتا، یہاں تک کہ سفارش کے معاملے میں بھی. انبیاء کرام علیہ السلام کا شیخ ربی کہتے ہیں کہ معاملہ یہ ہوگا کہ قیامت کے دن جب لوگ ان سے گزارش کریں گے کہ آپ رب العالمین سے سفارش کیجئے، تو وہ سفارش کرنے سے گریز کریں گے، انکار کریں گے اور معذرت پیش کریں گے. ان کو خود غموم اور خوف اور دہشت گھیرے ہوئے ہوگی، چنانچہ وہ کہیں گے علیکم بہادا. یہ لمبی حدیث ہے بخاری مسلم اور دوسری حدیث کی کتابوں میں، اسے حدیث شفاعت کہا جاتا ہے. قیامت کے موقف میں میدان محشر میں جب لوگ، سورج بہت قریب ہوگا، پسینے سے ڈوبے ہوں گے اور بہت پریشان ہو جائیں گے، تو آپس میں کہیں گے کہ چلو ہم آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس چلتے ہیں اور ان سے گزارش کرتے ہیں. وہ کہیں گے علیکم بآدم، تمہارے اوپر لازم ہے کہ آدم علیہ السلام کے پاس چلو. چنانچہ وہ حضرت آدم کے پاس آئیں گے اور ان سے کہیں گے انت ابو البشر، تو آپ جو ہیں وہ ابو البشر ہیں، سارے انسانوں کے باپ ہیں. اللہ نے آپ کو اپنے ہاتھ سے پیدا بنایا، پھر آپ کے اندر اپنی روح مکی اور فرشتوں کو حکم دیا، انہوں نے آپ کو سجدہ کیا. ہاں، لہذا اشفع لنا الى ربک، آپ اپنے پروردگار کے حضور ہماری سفارش کیجئے، حساب و کتاب کی سفارش کی گزارش کریں گے. ہاں، چنانچہ آپ سفارش کیجئے اللہ تعالیٰ الى ما نحن فیہ، اللہ تعالیٰ الى ما قد بلغنا، کیا آپ نہیں دیکھتے کہ ہم کس حال میں ہیں اور کس پریشانی اور تکلیف کے مقام تک پہنچ گئے. تب آدم علیہ السلام جواباً کہیں گے ان ربی قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله، میرا پروردگار آج اتنا غضبناک ہے کہ نہ اس سے پہلے کبھی اتنا ناراض ہوا نہ اس کے بعد ہوگا. ہاں، وانه نهاني عن الشجرة، اس نے جنت میں مجھے ایک درخت کے کھانے سے منع کیا تھا، فعصيت، مجھے اس کی نافرمانی سرزد ہوگی، ہو گئی نفسی نفسی نفسی، آج تو میرا معاملہ یہ ہے کہ میں اپنے بارے میں فکر مند ہوں، نفسی نفسی نفسی، میرا نفس میرا نفس میرا نفس. ہاں، اس ابو علاقے دی، جاؤ میرے علاوہ کسی اور کے پاس جاؤ، اس ابو علا نور نوح علیہ السلام والسلام کے پاس جاؤ. عربی کے ساتھ میں پیش کروں گا تو کافی وقت لگے گا، میں اس حدیث کے مضمون کو اپنے الفاظ میں بیان کرتا جاتا ہوں. حضرت نوح علیہ السلام والسلام کے پاس وہ لوگ آئیں گے اور کہیں گے کہ اے نوح، آپ اہل زمین کی طرف پہلے رسول تھے. میں نے اس سے پہلے بیان کیا کہ نبی اور رسول میں فرق ہے. حضرت نوح کی قوم پہلی قوم تھی جس نے کفر کیا، شرک اکبر کا ارتکاب کیا، اس اعتبار سے مخالفین سب سے پہلے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو ملے عقیدے میں. چنانچہ آپ پہلے پیغمبر، پہلے رسول ہیں، اور آپ سے پہلے حضرت آدم، حضرت ادریس، حضرت شیس،
जो थे वो अंबिया के शुमार में होते हैं, तो लोग कहेंगे कि आप अहले जमीन की तरफ पहले रसूल थे और अल्लाह ने आपको अब्द शकूर शुक्रगुजार बंदे का नाम दिया, आप हमारे लिए सिफारिश कीजिए। उनसे भी वही जुमले कहेंगे कि क्या हम आप देखते नहीं हमारी क्या हालत हो गई है, किस हाल को पहुंच गए हैं। नूह अलैहिस्सलाम भी वही जवाब देंगे कि मेरा परवरदिगार आज इतना खतरनाक है कि ना पहले हुआ ना बाद में हुआ, और मुझे उसने एक दुआ दी थी जिसे मैंने इस्तेमाल करके अपनी कौम के खिलाफ दुआ कर ली, यानी बद्दुआ दे दी। हाँ, नफ्सी नफ्सी नफ्सी, मेरा नफ्स मेरा नफ्स मेरा नफ्स, मैं अपने जालिमों से फिक्रमंद हूं, मेरे अलावा किसी और के पास जाओ, जाओ इब्राहिम के पास जाओ। लोग सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, उनसे कहेंगे कि आप अल्लाह के नबी हैं और जमीन के लोगों में से अल्लाह ने आपको अपनी खुल्लत के लिए चुना, आप अल्लाह के खलील भी हैं, खालिश दोस्त हैं, अपने परवरदिगार से हमें हमारे लिए दुआ कीजिए, देखते नहीं क्या हाल है। हज इब्राहिम को वही बात कहेंगे, वो भी वही जवाब देंगे, मेरा परवरदिगार इतना गजबनाक है कि ना पहले हुआ ना बाद में, हाँ ऐसा गजबनाक होगा, और मैंने 3 झूठ बोले थे, लिहाजा मुझे अपने हाथ पर डर है, तुम दूसरे के पास जाओ, मूसा के पास जाओ। यहाँ शेख ने रुककर थोड़ी सी तशरीह की कि पहले आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, उनका मकाम मर्तबा क्या है, पैगंबर है, गौर कीजिए, कोई मामूली और आम आदमी नहीं है, एक नबी है, पहले इंसान है, उनकी क्या क्या खसूसियात है थोड़ा सा जिक्र भी है। आदम अलैहिस्सलाम ने जो गलती की थी उसके बर्दाश्त में खौफजदा होंगे मैदान महशर में कि कहीं परवरदिगार उस पर मुआखज़ा ना कर ले, पकड़ ना कर ले, मैं तो खुद मुसीबत में गिरफ्तार हो सकता हूँ, इस डर में मुब्तला हूँ। हालांकि आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी जो गलती की थी उसे तौबा कर ली, अल्लाह ने तौबा कबूल कर ली, माफ कर दिया, बिल्कुल वाजे है, फिर भी आदम अलैहिस्सलाम खौफजदा होंगे, कयामत के हौलनाक का अंदाजा लगाएंगे। यही हाल हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का है, उलुल अज़्म पैगंबरों में से है, उन्होंने जो बद्दुआ की किस तरह से उन्होंने की, थोड़ी देर के लिए सोचिए, 950 साल जिस कौम को दावत दी थी उस कौम के ताल्लुक से सारी कोशिशें की थी, सूरह नूह में और दूसरे मकामात पे उनकी दावत और उनकी मेहनत का मुताला किया। आप और हम किसी इंसान पर 5 दिन 5 हफ्ता 5 महीना अगर मेहनत कर ले, 5 साल कर लीजिए और उसके बाद वो हमारी बात ना माने तो हमारा रद्द अमल क्या होगा, बताइए कितना नाराज होंगे। किसी को हम समझा रहे हैं 1 दिन 2 दिन 10 दिन 5 महीना 5 साल क्या होगा। नूह अलैहिस्सलाम ने कौम को 950 साल समझाया और सारे दलायल और मामला पूरे होने के बावजूद वो ईमान लाने के लिए तैयार नहीं है, और सारी हुज्जत पूरी होने के बाद बद्दुआ की, और बद्दुआ करने के बाद अल्लाह ने वो बद्दुआ कबूल की, कौम से इंतकाम लिया, उन पर अज़ाब नाज़िल किया तूफान। ऐसा नहीं था कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बद्दुआ गलत थी, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के जनाब में शर्म और हया का ये आलम होगा, खौफ का ये आलम होगा कि मैं शर्मा रहा हूं कि मुझसे ऐसा मामला सरजद हो गया है, अब मैं कैसे अल्लाह तआला से गुजारिश करूं, मुझे अपने आप पर खौफ है। जाओ इब्राहिम के पास, सैयदना इब्राहिम क्या मकाम है, इमामुल मुवाहिदीन, अल्लाह तआला ने इमामत से नवाजा, आपकी बासत के बाद कोई पैगंबर आपकी नस्ल से बाहर नहीं आया, इन जाहिलों का लिखना से इमामा, आप अल्लाह के खलील हैं, क्या क्या मकाम और मर्तबा है, अल्लाह के रसूल को हुक्म दिया गया कि आपकी मिल्लत की पैरवी कीजिए, लेकिन वो भी माजरत करेंगे और कहेंगे कि मुझसे 3 झूठ सरजद हुआ था, उसकी कुछ तफसील है, उन पर हम गुफ्तगु लंबी चौड़ी कर सकते हैं लेकिन यहाँ मौका नहीं है। वो 3 झूठ भी हकीकत में जिनको दुनिया में झूठ कहा जाता है, जो काबिले मुआखजा होते हैं, वैसा झूठ नहीं था, ये सब अल्लाह के लिए था। पहला झूठ ये था कि उन्होंने जो है कौम ने जब ये कहा कि चलो मेले में, कहा मैं बीमार हूं, फनजर अनजर तनफी मुजू वकाला इन्नी सकीम, सूरह साफात में कहा, सितारों की तरफ देखा और कहा कि मैं बीमार हूं, क्या ये झूठ था। उलमा ने कहा कि हर इंसान कुछ ना कुछ बीमार तो होता ही है, इस एतबार से वो भी कुछ बीमार रहे होंगे, एक बात। दूसरी बात यह कि एक नबी और पैगंबर के लिए इससे बड़ी रूहानी तकलीफ और बीमारी की बात क्या हो सकती है कि उसकी कौम शिर्क में मुब्तला है, कुफ्र में मुब्तला है, तो ये रूहानी बीमारी थी, कौम से उन्होंने अपनी रूहानी बीमारी के बारे में कहा, लेकिन कौम ने समझा कि जिस्मानी बीमारी है, मेले में नहीं चल सकते। एक दुवम, जब उसके बाद कौम के जाने के बाद बुतों को तोड़ा और सारे बुतों को तोड़ के बड़े वाले के गले में कुल्हाड़ा डाला, और बाद में वापस आने के बाद उन्होंने ये हाल देखा, बुलाया इकट्ठा उनको, हाजिर किया, पूछा कि आपने हमारे माबूदों के साथ ये किया है क्या, तो हज़रत इब्राहिम ने जवाब क्या दिया, बल फ़अलहु कबीरुहुम फ़सअलूहुम इन कानू यंतिकून, नहीं नहीं, इनके बड़े वाले बुत ने ये काम किया है, अगर तुम ये बोल सकते हैं तो इनसे पूछ लो, इन बुतों के जो टूटे फूटे पड़े
मकसद क्या था? दावत देना, और मकसद हासिल भी हुआ। उन्होंने कहा कि इब्राहिम तुम जानते हो कि ये बोल नहीं सकते, तो सैयद ने इब्राहिम का उफ़ इल्लको वलिमा तअबुदून, तुम पर उफ है और तुम्हारे माबूदों पर जिनकी तुम परस्तिश कर रहे हो। जब वो अपने आप को बचा नहीं सकते, तुमसे बोल नहीं सकते, तो तुमको तुम्हारे जरूरियात पूरी कैसे करेंगे, तुम्हारी दुआओं को कबूल कैसे करेंगे, मुश्किलात को आसान कैसे करेंगे, उनकी पूजा क्यों करते हो? कौम को समझ में आ रहा था, लेकिन पंडवे ने, बड़े पंडित ने कहा, अरे तुमको बाप दादा के दिन से फेर रहा है, ये बाप दादा वाली बात आई, बात खत्म, दलीलें किनारे हो गई, बाप दादा की तकलीफ में अंधे हो जाते हैं इंसान। आज भी हमारे बहुत से लोग हैं, कुरान हदीस की दलील दे दीजिए, समझ में नहीं आएगा क्या हमारे अब्बा को दादा को नहीं समझता था। यही बात उन्होंने भी करी और हज़रत इब्राहिम की बात को रद्द कर दिया, पैगंबर की बात, दलील की बात रद्द कर दी। तो सैयदना इब्राहिम ने, ये दूसरा जो झूठ है बताइए, ये झूठ वैसा झूठ है कि बड़े वाले ने किया? झूठ में दो बातें होती है, एक तो आप जो बात कह रहे हैं वो हकीकत के खिलाफ हो, वाकया के खिलाफ हो, और दूसरे ये कि आपका मकसद मुखातब जिससे आप बात कर रहे हो उसको धोखा देना। मैं कोई झूठ आपसे अगर बोल रहा हूं, अल्लाह महफूज रखे, मिसाल देने समझाने के लिए कह रहा हूं, कि तो उसका एक बात तो ये होती है कि जो बात मैं कह रहा हूं वो हकीकत के खिलाफ है, दूसरा ये कि मैं आपको धोखा देना चाहता हूं। ये दो बातें जब होती है तो झूठ झूठ होता है। अगर दोनों में से कोई एक होगी, एक नहीं होगी, तो वो हकीकी झूठ नहीं है, उसके अलग नाम होंगे, तौरिया तारीस का आ जाएगा बलागत और जबानदानी के बाद में। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा बड़े वाले ने तोड़ा, क्या कौम ने मान लिया? अगर कौम ने ये बात मानी होती तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में आगे ये क्यों कहा होता कि क्या है, इसको पकड़ लो, जकड़ लो, हर रिबू हो, क्या है, फाइलिंग, इनको जला दो और अपने महबूदों की मदद करो अगर तुम करने वाले हो। महबूदों की मदद बंदे कर रहे हैं, फिर महबूद क्या हुए, क्या माना रखते हैं, इतने पागलपन की बात थी। तो हज़रत इब्राहिम को आग में डालने का प्रोग्राम बनाया क्यों? इसलिए कि वो समझ गए थे, जान गए थे कि तोड़ा इन्होंने ही है, लेकिन समझाने के लिए ये कह रहे हैं कि बड़े वाले ने तोड़ा, इनसे पूछ लो। तो धोखा नहीं खाया उन लोगों ने, ये माना नहीं, हज़रत इब्राहिम धोखा नहीं दे रहे थे कि तुम उनसे पूछो इन्होंने तोड़ा है। सिंपल बात है, जैसे कि मैंने कहा ये टेबल, हाँ उसने जो है वो ये पंखा पकड़ के खींच लिया, ये कहो तो आप मानेंगे नहीं मानेंगे, ऐसे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ये बात थी, वो तोड़ नहीं सकते थे, वो भी जानते थे। तो हज़रत इब्राहिम का दूसरा झूठ तौहीद के लिए, दावत के लिए था। तीसरा झूठ खुद हदीस में, बुखारी मुस्लिम की हदीस में उसकी वजाहत है कि जब आप इराक की तरफ हिजरत करके जा रहे थे, रास्ते में एक जब्बार शख्स की हुकूमत थी, उसके आदमियों ने कहा कि यहाँ एक आदमी गुजर रहा है, हज़रत इब्राहिम के बारे में कहा, और उसके साथ एक औरत है जो बड़ी हसीनो जमील है, हाँ वो आपके लायक है, लिहाजा उसको गिरफ्तार करके आप अपने हरम में शामिल कर लीजिए। हज़रत इब्राहिम को जब पकड़ा गया, हज़रत इब्राहिम ने अपनी अहलिया से कहा कि देखो ये जो है ऐसा ताबूत है, जब वो तुमसे पूछेंगे तुम कौन हो, तो तुम कहना कि मैं इनकी बहन हूं। अगर तुम ये कहोगे, मतलब हज़रत इब्राहिम जानते थे कि अगर बीवी और शौहर वाला रिश्ता बताया जाता तो हज़रत इब्राहिम को कतल भी करता और इनकी इज्जत पर हाथ भी डालता, उनको अपने पास रख लेता। बचने के लिए आपने कहा कि ये मेरी बहन है, और फिर हज़रत इब्राहिम ने उसकी वजाहत उसी हदीस में की मौजूद है कि इस रिश्ते से कि आप और हम इस दुनिया में इस वक्त यहाँ हम ही लोग मुसलमान हैं, और हर मुसलमान इस्लामी रिश्ते से भाई बहन होते हैं, लिहाजा हम इस्लामी रिश्ते से भाई बहन है, गच्चे मियाँ बीवी, तो दीनी रिश्ते की उखुवत है, भाईचारा है। तो हज़रत इब्राहिम ने जो वजाहत की उससे साफ जाहिर है कि हकीकत में जब हज़रत इब्राहिम ने कहा यह मेरी बहन है, तो उसका माना यह था कि इस्लामी बहन। सुनने वाले ने धोखा खाया, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात नफ्से मामला में हकीकत के खिलाफ नहीं थी, लिहाजा झूठ की दोनों शर्तें यहां भी मौजूद नहीं थी। कुछ लोग इस हदीस पर इतराज करते हैं, अल्लामा राज़ी ने इतराज किया, मौलाना आजाद ने किया, मौलाना बुलाला मौदूदी ने भी किया, और जज्बाती बात बोलते हैं कि नबी को झूठा माना जाए उससे अच्छा है कि इसके रावियों को झूठा माना जाए। रावियों को झूठा मान लेना, जिन रावियों ने रिवायत की, अगर आप झूठा मान लो तो उनकी सारी रिवायतें रद्द हो जाएंगी, छोटी बात नहीं है। और ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बुराई नहीं है, बल्कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इमाम बुखारी ने इमाम हजरत इब्राहिम के मनाकिब फजाइल में जिक्र किया है, 120 साल की उम्र बताई जाती है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, 120 साल में कभी झूठ नहीं बोला, बोला तो ये दीन बोला, और किसके लिए बोला? दीन के लिए, अल्लाह की तौहीद के लिए, दावत के लिए, और अपनी इज्जत और जान बचाने के लिए। ये नामाकुल बात या गलत बात नहीं थी,
लेकिन सैयदना इब्राहिम के साथ इंतहाई आला मकाम वाला अल्लाह का मुकर्रब बंदा भी कयामत के दिन इन बुनियादों पर अल्लाह के सामने गुजारिश करने से शर्माएगा, डरेगा। अंदाजा लगाइए कि कितनी अजीम शान ये बात है। शेर ने कहा कि ये शर्मो हया है। अल्लाह पुराने अंबिया के कौल में यह कि इन्ना मिन महदरा करना सुमिन कलामिन हुए, अल्लाह के रसूल की हदीस है कि पिछली नबुवत के कलाम का एक हिस्सा है कि इज़ा लम तस्तही फस्ना माशे, अगर तुम्हें शर्म नहीं आती तो फिर जो चाहो करो। शर्म ही है जो इंसान को नारवा और गलत काम करने से रोकती है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने 3 झूठ का हवाला दिया, हालांकि ये हकीकत में झूठ नहीं थे। और ये पूरा वाकया हम जानते हैं, इन्होंने इस वाकये की तफसील बयान की और ये बताया कि सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ये झूठ नहीं था, फिर भी वो अल्लाह ताला से शर्माएंगे और खौफ खाएंगे और फिर कहेंगे कि मेरे अलावा के पास मूसा के पास है, वो मूसा अलैहिस्सलाम के पास आएंगे, कहेंगे ऐ मूसा आप अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह ताला ने आपको रिसालत और अपने कलाम से नवाजा था, फजीलत बख्शी थी, रिसालत भी दी थी और दुनिया में दूर पे बुला के कलाम भी किया था आपसे, आप हमारे लिए सिफारिश कीजिए, हमारा हाल नहीं देखते कि कहां किस हाल में पहुंच रहे हैं। वो भी वही जवाब देंगे कि मेरा परवरदिगार ऐसा खतरनाक हुआ कि ना पहले हुआ ना बाद में। ये मंजर जो हम पढ़ रहे हैं इसको यूं सरसरी मत सोचिए, इसको इस तनाजुर में देखिए कि आज हमारे यहाँ कुछ मुसलमान इस धोखे में मुब्तला है कि हम पीर साहब की के हाथ पर बयान कर रहे हैं, किसी फला बुजुर्ग की मजार पर जा रहे हैं, या रसूल अल्लाह को 12 रबीउल अव्वल को जुलूस निकाल कर अल्लाह के रसूल की मोहब्बत का ऐलान करते हैं, तो इसकी बुनियाद पर कयामत के दिन अल्लाह के रसूल और ये पीर साहिबान बुजुर्गान हमें बचा लेंगे, दामन पकड़कर मचल जाएंगे कहते हैं, वो बचा लेंगे हमें। यहाँ आप कुरान हदीस का मुताला कीजिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, वो हदीस भी याद कीजिए, मैंने इससे पहले शायद जुम्मे के खुतबे में तज़किरा किया, करीबी रिश्तेदारों को खिताब करके कहा ऐ सफिया ऐ अब्बास ऐ चचा ऐ पीर, यहाँ तक के अखीर में अपनी बेटी से कहा आए फातिमा बिनते मोहम्मद सलीनी भी माने माशी थी, अपने जिगर के टुकड़े से कहा मेरी मान से दुनिया ने जो चाहती है मांग ले, लाओगनी हंटे मेरा लाइक है, अल्लाह के सामने मैं तेरे काम नहीं आ सकता, रोंगटे खड़े कर देने वाले मनाजिर है ये, रसूलों का सरदार औरतों की सरदार से कह रहा है तेरे काम नहीं आ पाऊंगा, कौन किसके काम आएगा, ये अंबिया का हाल नकल किया जा रहा है। 100 मरतबा ये सुना हो लेकिन जब भी आप सुने तो सुनकर एक कान से उड़ावत दीजिए, इसको अपने दिलो दिमाग में ताजा रखिए और गौर कीजिए उस मंजर को कि कयामत के दिन ये हाल होगा, हम होमा शुमा कहाँ रहेंगे, कौन किसका क्या हो सकता है, काम आ सकता है। तो अल्लाह तबारक व तआला मूसा भी यही जवाब देंगे और कहेंगे इन्नी क़त्लतु नफ्सन लम्मा उमर बिक़त्लिहा, मैंने एक ऐसी जान को मार दिया था जिसको मारने का मुझे हुक्म नहीं दिया गया था। सूरे कसस में वाकया है ना, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गुजरे, एक उनकी कौम का और एक किप्ती, दोनों में झगड़ा हो रहा था कि छुड़ाने गए किप्ती को एक मूसा मारा और वो मर गया, हज़रत मूसा मारना नहीं चाहते थे दूसरे से वो मर गया और फिर फौरन हज़रत मूसा ने कहा कि ये तो जाहिलीन का अमल हो गया, मुझसे जाहिलों का अमल हो गया, अल्लाह ताला से मग़फ़िरत तलब की, माफी मांगी। तो मैंने एक जान को मार दिया था नफ़्सी नफ़्सी नफ़्सी, आज मेरा अपना मामला बड़ा खटाई में है, नफ़्सी नफ़्सी मेरे अलावा के पास जाओ, कहते ईसा के पास जाओ, ईसा के पास जाएंगे उनसे कहेंगे कि आप अल्लाह का कलमा उसकी रूह है, बगैर वालिद के आपको पैदा किया, आपके ये मकाम है, लिहाजा आपको अल्लाह तबारक व तआला ने बचपन में जो है कलाम की सिफत से नवाजा था, महद में आपने बातचीत की थी, आप हमारे लिए सिफारिश कीजिए, देख नहीं रहे क्या हाल है, कहते ईसा भी नफ़्सी नफ़्सी कहेंगे और कहेंगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाओ, और फिर कहते मोहम्मद के पास लोग जाएंगे, वो भी वही कहेंगे नफ़्सी नफ़्सी, उनको भी वही जुमला कहेंगे कि मेरा परवरदिगार आज बहुत खतरनाक है, फिर लोग हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आएंगे, आप कहेंगे या मोहम्मद, लोग कहेंगे ऐ मोहम्मद अंत रसूलुल्लाह, आप अल्लाह के रसूल हैं, वो खातमुल अंबिया खातमुल अंबिया हैं, खातमुल अंबिया का दर्जा मकाम सबसे ऊंचा, और अल्लाह ने आपके अगले पिछले सारे गुनाह को माफ कर रखा है, आप हमारे लिए सिफारिश कीजिए, देखते नहीं कि हमारा क्या हाल है, किस हाल को पहुंच गए। अल्लाह के नबी ने यहाँ तक बयान करके कहा कि मैं चलूंगा वहां से फआती तहत अर्श और मैं अर्श के नीचे पहुंचूंगा, फआका साजिदा लिरब्बी, चुनांचे मैं अपने परवरदिगार के सामने सजदा रेज हो जाऊंगा, सजदे में गिर पड़ूंगा, तुम्मा यस्तहुल्लाहु अलैया मिन महाबिदी, फिर अल्लाह ताला मुझ पर अपनी हम्द व सना और तारीफ के कलिमात बोलेगा, वहुस्न सना
और अच्छी तारीफ शायद ऐसी चीज लम यफ्तहु अलैहि कबली, जो इससे पहले मुझसे पहले किसी पर नहीं खोली होगी, यानी वैसी हम तो सना किसी ने नहीं की होगी और न मैं भी इससे पहले किया होगा। तो मां जो काल जब आप सजदे में होंगे अल्लाह की खूब खूब हम तो सना कर लेंगे, तो आपसे कहा जाएगा या मोहम्मद की फाया सना, ए मोहम्मद अपना सर उठाएंगे। देखिए नबी करीम सल्लम की डायरेक्ट सिफारिश नहीं कर रहे हैं, दुनिया में हम किसी के पास किसी की सिफारिश करने जाते हैं तो ये तरीका इख्तियार करते हैं, बराहराज कहते हैं अल्लाह के रसूल सजदे में गिरे हम तो सना का बयान करेंगे। और देखिए आपको दुनिया में जो दी गई थी दुआ, मुस्लिम शरीफ की दुआ है ना, मुस्लिम शरीफ की जो हदीस है कि हर नबी को एक दुआ दी गई जो उसने मान ली दुनिया में, मैंने अपनी दुआ को रोक रखा है कयामत के दिन अपनी उम्मत की सिफारिश की। लेकिन ये तो सारे लोगों के लिए, सारे अंबिया और उनकी कौमों के लिए होगी ये सिफारिश। अल्लाह ताला कहेगा कि ऐ मोहम्मद अपना सर उठाइए, सर तोड़ता मांगिए दिया जाएगा, वशफा मुशफा, और सिफारिश कीजिए आपकी सिफारिश कबूल की जाएगी। यहाँ पास बुखारी मुस्लिम की हदीसों में है, आगे वो जुमला मैं बयान करूंगा। तो मैं कहूंगा ऐ अल्लाह मेरी उम्मत या उम्मत यार उम्मत यार उम्मत यार, पहले तो आप सिफारिश के लिए कि पूरी कौम और पूरी दुनिया के इंसानों का हिसाब किताब लिया जाए, इसको शिफात कुबरा कहते हैं, ये सिफारिश करेंगे। फिर तो दोबारा मामला होगा, तो यहाँ इख्तिसार है, आप कहेंगे मेरी उम्मत का परवरदिगार, सारे अंबिया कहेंगे नफसी नफसी नफसी, मेरा नफ्स मेरा नफ्स मेरा नफ्स, मोहम्मद रसूलुल्लाह अकेले कहेंगे मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत। सोचिए उम्मत के ताल्लुक से आप कितने मेहरबान शफीक रहीम और रऊफ हैं। चुनांचे आप कहेंगे फयुकाल या मोहम्मद, तो कहा जाएगा ऐ मोहम्मद अपनी उम्मत में से उन लोगों को जन्नत के सीधे दरवाजे से दाहिनी जानिब के दरवाजे से दाखिल कर दो जिन पर कोई हिसाब नहीं है, और बाकी लोग जो उम्मत के हैं वो दीगर दरवाजों में शरीक हैं तुम्हारी उम्मत के लोग। ये हदीस शिफात मुख्तलिफ अल्फाज से यहाँ इतनी मिकदार में इन्होंने नकल दिया। इसमें ये एक वजाहत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हद मुकर्रर होगी, जब आप गुनहगारों की सिफारिश करना चाहेंगे तो इजाजत मिलेगी और हद मुकर्रर होगी किनके किनके लिए करना है। और कुरान और हदीस की बिल्कुल साफ दलीलें हैं कि ये भी तय होगा कि इनके लिए करना है इनको करना है। ये बहुत अच्छी तरीके से दिमाग में रखिए, ये कौन कहेगा अगर किसी को फर्ज कीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या किसी पैगंबर को सिफारिश की इजाजत मिलेगी भी, तो उसको ये इख्तियार नहीं रहेगा, जैसे मिसाल के तौर पे आपको मुझको किसी को मिली तो ये इख्तियार नहीं रहेगा कि आप अपने अब्बा के लिए कर लो, बीवी के लिए कर लो, बेटे के लिए कर लो, ऐसा नहीं होगा। अच्छी तरह इजाजत मिलेगी तो ये भी तय होगा किसके लिए करना है, और जिसने दुनिया में शिर्क किया होगा उसके लिए इजाजत नहीं मिलेगी। बुखारी मुस्लिम की और कुरान की दलीलों से बिल्कुल साफ तौर पर यह साबित है कि शिर्क करने वाले को जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारत की इजाजत नहीं मिलेगी। अल्लाह के रसूल अपने चचा अबू तालिब को जहन्नम से नहीं निकाल सकेंगे, बिल्कुल साफ हदीस मौजूद है। अपने वालिदैन को नहीं बचा सकेंगे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से कहना चाहेंगे बुखारी की रिवायत है कि आजर बाप जो है इब्राहिम के पास आएंगे और कहेंगे कि ये बेटा मैंने दुनिया में तुम्हारी बात नहीं मानी, आज मैं तुम्हारी हर बात मानूंगा, अपने परवरदिगार से दुआ करो मुझे बचा ले। हज़रत इब्राहिम कहेंगे अल्लाह ताला तूने मुझसे वादा किया था कि मुझे रुस्वा नहीं करेगा, इससे बड़ी रुस्वाई क्या होगी कि मेरा बाप जो है इस तरीके से जो है अजाब में मुब्तला हो। अल्लाह की तरफ से कहा जाएगा कि वो तेरा बाप और तेरा रिश्तेदार नहीं है, और देख तू तुझको रुस्वाई से हमने बचाए रखा है, अब जब हज़रत इब्राहिम पलटेंगे तो वो एक बिच्छू की शक्ल में खून और गंदगी में लुथड़ा हुआ होगा और अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते घसीट कर आजर को जहन्नम में ले जाकर फेंक देंगे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बाप को इसलिए नहीं बचा पाएंगे कि वो शिर्क पे मरा है, अल्लाह के रसूल को दुनिया में अबू तालिब के लिए मग़फ़िरत की दुआ करने से इसलिए मना कर दिया गया कि वो शिर्क पर मरे। कितनी बड़ी बात है, सिर्फ इस एक बात पर कोई मुसलमान बंदा अगर गौर कर ले तो वो ये सोचेगा कि मुझे तौहीद सीखना चाहिए, शिर्क से बचना चाहिए, इससे ज्यादा किसी और चीज पर तवज्जो देना ही नहीं चाहिए, सबसे बड़ा मसला ही, इससे बढ़कर कोई दूसरा मसला है ही नहीं, तौहीद और शिर्क, कितनी बड़ी बात है। तो ये शिफात का मामला है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए इन्होंने फिर तस्तश्री करते हुए कहा कि मूसा उज्र करेंगे इसलिए कि उन्होंने एक काफिर को कत्ल कर दिया था, न
ये बगैर अल्लाह की इजाजत के वो कुफ्र कत्ल था, इसलिए वो शर्मिंदा होंगे। इसी तरह वो हजरत ईसा की तरफ देखेंगे, हजरत ईसा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजेंगे, अल्लाह के रसूल कहेंगे हाँ मैं इसके इसका हकदार हूँ, चुनाचे आप सजदे में गिरेंगे और दुआ करते रहेंगे लंबी दुआ करेंगे, और उसके बाद जब आपको इजाजत मिलेगी तब आप सिफारिश कर पाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने यही बात आयतुल कुर्सी की आयत फरमाई, मन जल लजी यशफा, कौन है जो अल्लाह तआला के अजीम और जलील जात के सामने सिफारिश का यारा और जुरत कर सकता है बगैर इजाजत के। तो मतलब यह है कि कोई भी अल्लाह की इजाजत के बगैर सिफारिश नहीं कर सकता। और हासिल क्या हुआ कि शिफात भी अल्लाह का इख्तियार, अल्लाह की इख्तियार की चीज है, अल्लाह की मिल्कियत है। जैसे पूरे आसमान जमीन अल्लाह की है, जैसे जन्नत अल्लाह की है, अगर हम और आप जब जानते हैं कि जन्नत अल्लाह की है, तो क्या हम किसी और से मांगेंगे कि ऐ फला तू जन्नत दे दे मुझे, अल्लाह की जन्नत है तो अल्लाह ही से मांगेंगे ना, तो कायनात की सब चीज अल्लाह की वो भी मांगेंगे। सिफारिश अल्लाह की है, उसका इख्तियार भी अल्लाह के पास ही है, लिहाजा सिफात भी मांगना है तो अल्लाह से मांगे। किसी की कब्र पर जाकर किसी बुजुर्ग से किसी पीर और किसी नबी को पुकार दिए नहीं कहेंगे आपसे बात नहीं करते, इसलिए कि उनके पास इसका पावर है ही नहीं। कुरान ने यह भी कहा सूरह ज़ुमर में, कुल लिल्लाही शफाअतु जमीअ, आप कह दीजिए कि पूरी सिफारिश का हकदार और इख्तियार अल्लाह के पास है, सारी सिफारिश अल्लाह के लिए है। लिहाजा किसी के लिए जायज नहीं है कि मुर्दों से या गायब लोगों से या किसी जिंदा इंसान से ये मुतालबा करे कि आप अल्लाह के पास मेरी सिफारिश करें। हाँ, जिंदा आदमी से ये कह सकते हैं दुआ करें, शिफात बमाना दुआ अगर हो तो ये किया जा सकता है जिंदा नेक इंसान से। हाँ, रहा मुर्दा तो जब उससे आप शिफात का मुतालबा करेंगे तो आप अगर आप दुआ करते हो कि मेरी सिफारिशी बन जाओ, तो आप एक ऐसी चीज गैरुल्लाह से मांग रहे हो जो अल्लाह का हक है, जो अल्लाह तबारकलाजनो ये उसी को हासिल होगी जिसके लिए अल्लाह इजाजत देगा। अब अल्लाह कह रहा है कि शिफात पूरी की पूरी अल्लाह के लिए है, कोई उसके पास बगैर इजाजत की सिफारिश नहीं कर सकता। यहाँ शेख ने कहा कि लेकिन राफिजी जो है, हमारे मुसलमान कहते हैं अपने आप को रवाफिज हो, खबर परस्त हो, जो कुबूरी है, अहले तसव्वुफ हो, ये शिफात को अमवात से मुर्दों से तलब करते हैं, उनके लिए जानवर जबा करते हैं, बल्कि उनसे फरियाद मांगते हैं, इस्तगासा करते हैं, और ये अकीदा रखते हैं कि ये जिनसे हम सिफारिश कर रहे हैं ये गैब भी जानते हैं, कायनात में तसव्वुफ रख सकते हैं। देखिए हजरत अली को शिया कहते हैं मौलाए कायनात, हमारे यहाँ बरेली अखबार में बहुत सारे लोग हैं जो बुजुर्गान दीन को कहते हैं ये कुतुब है, ये अब्दाल है, ये फला है, ये कायनात का निजाम चलाते हैं, ये ऐसा कर सकते हैं वैसा कर सकते हैं। हमारे यहाँ बुजुर्गों के जब वाकया सुनाते हैं, करामतें बताते हैं, तो ऐसा लगता है अवाम को ये तासुर देते हैं, ये बात मैं अक्सर कहता हूँ, अच्छी तरह दिमाग में मिटाई कि उनको सुनने के बाद आम आदमी को ये लगता है कि जो बुजुर्गान होते हैं अल्लाह के मुकर्रर बंदे, उनके यहाँ ऐसी पावर और शक्ति होती है कि जब जो चाहे कर सकते हैं, अपनी मर्जी से करामत खेल सकते हैं। कोई पहाड़ फेंक कर मार रहा है, कोई गुस्से में आया तो दरिया को गायब कर दे रहा है, ऐसा हर किस नहीं है। करामत हो, मौजजा हो, अल्लाह की मशीयत और कुदरत से होता है और अल्लाह के चाहने से होता है, किसी नबी के चाहने से, किसी नेक और बुजुर्ग के आदमी के चाहने से कि मैं जो है बगैर किसी जरिए के यहां से वहां पहुंच जाऊं और अपनी मर्जी से मैं ऐसा कर लूं, ऐसा नहीं होता, किसी के पास ऐसा पावर नहीं, अल्लाह चाहेगा तब होगा। कुरान में देखिए पैगंबरों से जब उनके कौमों ने कहा कि आप ऐसा पेश कीजिए, तो कहा मैं ताकत नहीं रखता, ही लगे कि अल्लाह चाहे, मुजज़ात के बारे में यही कहा। तो ये लोग अकीदा रखते हैं कि गैब अल्लाह ताला के अलावा ये बुजुर्गान जानते हैं, हाँ, और कायनात में तसर्रुफ रख सकते हैं, बल्कि इसी हद तक नहीं रुके कि अल्लाह की इबादत में दूसरों को शरीक किया, बल्कि उससे आगे बढ़कर रुबूबियत में भी शरीक किया। अल्लाह ने फरमाया कुल ला यअलमु मन फिस समावाति वल अर्ध गैब इल्लल्लाह, आप कह दीजिए कि आसमानों और जमीन में गैब को सिर्फ अल्लाह जानता है, और अल्लाह अपने नबी अफजलुल बशर से कहता है कि आप लोगों में ऐलान कीजिए जो अल्लाह के सबसे मुकर्रब सबसे ऊंचे बंदे हैं, कुल ला अकूलु लकुम इन्नी खज़ाइनुल्लाहि वला अअलमुल गैब, आप लोगों से कह दीजिए कि मैं तुमसे ये नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं और ना ही मैं गैब को जानता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गैब के खजाने नहीं है जो लोगों को बांटे जो चाहे दे दे, जब आप नहीं दे सकते, आपके पास इख्तियार नहीं है, तो आपके पास दूसरों का क्या होगा, जब आप गैब नहीं जानते तो दूसरे क्या जानते। हाँ, आप कह दीजिए इस कुरान में सूरह आराफ में कहा उल्ला अपने को नफसी नफा वाला दर रहा, आप कह दीजिए कि मैं अपने जात के लिए भी नफा और नुकसान का मालिक नहीं हूं,
अगर अल्लाह के रसूल को इख्तियार होता तो क्या उहुद में जख्मी होते? क्या कोई आप पर जादू कर पाता? क्या आपको मुशक्कतें उठानी पड़ती? यहूदियों के किले को महीने भर के लिए मुहासरा करना पड़ता? क्या आपके सहाबा को धोखे से कोई कत्ल कर देता और आप कुफार के पास भेजे, उनका कत्ल वहां हो गया? अगर ये माना जाए कि अल्लाह के रसूल को गैब मालूम था, सब कुछ कर सकते थे, उन सहाबा को क्यों नहीं बचाया जिनके कत्ल होने पर, शहीद होने पर एक महीने तक कुफार के खिलाफ बद्दुआएं करते रहे? वाकयात पर गौर क्यों नहीं करते लोग? अपनी अकल कहां छोड़ दी? गौर कीजिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये वाकयात बता रहे हैं कि आपके पास अल्लाह के इख्तियारात नहीं थे। पहले से चीजों का इल्म होता तो आप भेजते ही नहीं उन सहाबा को। अगर इल्म होते हुए भेजा तो आप भी काबिलीन में शामिल माने जाएंगे। तो आप कह दीजिए कि मैं अपने नफ्स के लिए भी नफा और नुकसान का मालिक नहीं हूं, सिवाय उतना जितना अल्लाह चाहे। तो अगर मैं गैब जानता तो मैं भलाई ही भलाई करता, और मुझे कोई बुराई लाही ही नहीं होती। अगर आपको पता चल जाए पहले से कोई चीज के मैं इस रास्ते में जाऊंगा तो एक्सीडेंट हो जाएगा तो आप जाएंगे क्या? पहले से अल्लाह के रसूल को बताया गया अगर मैं गैब जानता तो मुझे भी तकलीफ नहीं होती, गज़वा उहुद में ये नहीं होता, जादू नहीं होता, सहाबा का कत्ल नहीं होता। चुनांचे कह रहे हैं इन अना इल्ला नज़ीरुन व बशीरुन लिक़ौमिन युमिनून, मैं तो बस लोगों को जो मानने वाले हैं, ईमान लाने वाले हैं, उनके लिए डराने वाला और बशारत देने वाला हूँ। चुनांचे कुरान के इतने साफ साफ बयानात के बावजूद हमारे यहाँ गुमराह मुशरिक मुसलमान ये अपने औलिया और गैर औलिया के बारे में ये अकीदे रखते हैं जो अल्लाह तबारक तआला ने नबी से नफी कर दी, और बास को हैवानात को भी जो है इस दर्जे तक पहुंचा देते हैं। शेख ने कहा कि कितने अफसोस की बात है कि आलम इस्लाम में ये बात सुनी जाती है कि बास जगह पर लोगों ने कब्रों में गधे को, बिल्ली को, किसी जानवर को डाल दिया और कह दिया कि ये फला बुजुर्ग का ये कब्र है या फला बुजुर्ग का गधा था इसलिए इसकी बड़ी अजमत है, और वहां लोग उर्स लगाते हैं, इकट्ठा होते हैं और अपनी मुश्किल पेश करने की और अपनी जरूरियात को मांगने की कोशिश करते हैं, और ये कहते हैं कि ये अल्लाह का वली है, और जाहिल और बेवकूफ लोग को कबूल करते हैं। गुमराह सूफिया इस ऐसी कब्रों को मुकद्दस बताते हैं, उसका तवाफ करते हैं, उससे अपनी जरूरियात का मुतालबा करते हैं, ऐसी जरूरियात का जो अल्लाह के अलावा किसी से नहीं मांगी जा सकती। ये सारी चीजें तौहीद के खिलाफ है। आयतुल कुर्सी को जो हम पढ़ रहे हैं, कुरान को जो पढ़ रहे हैं, उसके जो मजामीन को पढ़ रहे हैं, उसके बिल्कुल खिलाफ है, लेकिन ये लोग मानने को तैयार नहीं है। हासिल क्या है इसके? इस आयत का कहा शाहिद यह है कि शिफात अल्लाह की मिल्कियत है, किसी जिंदा मुर्दा अल्लाह के अलावा किसी और से इसको तलब नहीं किया जाएगा, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कयामत के दिन और अंबिया अल्लाह ताला के पास जो सिफारिश करेंगे वो अल्लाह की इजाजत से होगी, अल्लाह की इजाजत के बगैर नहीं। कुरान ने कहा वकम मिन मलकिन फी समावात, आसमानों में कितने फरिश्ते हैं, लातुगनी शफाअतुहुम शैया, उनकी सिफारिश कुछ भी फायदा नहीं देगी, इल्ला मिन बादे अय्याज़ा अल्लाहु लिमन यशाअ व यरदा, सिवाय इसके कि अल्लाह तबारक व तआला उनको इजाजत दे। तो इजाजत के बाद जो वो सिफारिश करेंगे किसके? लिमन यशाअ जिसके लिए अल्लाह चाहेगा और पसंद करेगा। कुरान की आयत बता रही है कि अल्लाह उनको इजाजत देगा और किसके लिए चाहेगा उनके लिए सिफारिश को कबूल करेगा, वो सबके लिए नहीं कर सकते। अब यहाँ इन्होंने जो मैंने कल दर्श में जिक्र किया था उसका तस्करा है कि फरिश्ते कितनी जबरदस्त मखलूक है, कैसे ताकतवर है, लेकिन वो भी अल्लाह के सामने बगैर इजाजत के किसी की सिफारिश नहीं करेंगे। ये मलाइका है जो अल्लाह की इजाजत के बाद ही करेंगे। लेकिन आखिरी जुमला इस सिलसिले में शेख ने कहा कि ये शिफात का मामला जाहिलों में और बेवकूफ लोगों में एक खिलौना बन गया है, इसकी बुनियाद पर लोगों ने दीन को और तौहीद के मजामीन को बदल दिया और शिर्कियात के दरवाजे खोल दिए। एक आदमी अपने आप को मुसलमान भी कहता है और शिफात के गलत तसव्वुर की बुनियाद पर गैरुल्लाह के वो चीजें और वो ताल्लुकात वाबस्ता करता है जो सिर्फ अल्लाह का हक है। शेख ने आयतुल कुर्सी की तशरीह में इतने पर इख्तिताम किया और फिर नतीजे की बात की। मैं अगले दो तीन जुमले पर इंतहाई इख्तिसार के साथ बात करता हूँ। मंजल लजी यशवरो आलमो माँ बहना कहती है व माँ खल्फ हो, अल्लाह की शान ये है, वो शुरू से देखिए यहाँ एक दलील है, अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई महबूद बरहक नहीं, वो हई है कयूम है इसलिए महबूद बरहक है, लोग आसमान और जमीन में जो है उसकारी है इसलिए वो महबूद बरहक है। ऐसे ही यहाँ कहा कि या आलमो माँ बहना कहती है माँ खल्फ हो, लोगों के इंसान और जिन्नात मखलूक जो है हमारे हमारा हमारे सामने की बात और पीछे की बात सबको अल्लाह ताला बखूबी जानता है, पूरा पूरा इल्म रखता है। वला युहीतूना बिशैइ मिन इल्मिही, और लोग या मखलूकात अल्लाह के इल्म से किसी चीज का इहाता नहीं कर सकते, घेर नहीं सकते। उसमें पैगंबर भी आ गए, कोई भी अल्लाह के इल्म को घेर नहीं सकता, इल्ला बिमा शाअ,
सिवाय गुप्त का जितना अल्लाह चाहे, जितना अल्लाह बताएगा सिखाएगा उतना ही मालूम होगा। अब पहला जुमला अल्लाह ताला के इल्म कामिल का, कुरान की अल्लाह शंकी भी कहते हैं, अदवाउल बयान के तफसीर कुरान, तफसीर कुरान की तफसीर कुरान से लिखी, बड़ी शानदार तफसीर है, उलमा जानते हैं, उन्होंने बयान किया कि आप कुरान का कोई सफा नहीं पाएंगे कि किसी ना किसी अंदाज में अल्लाह ताला ने अपने इल्म का जिक्र ना किया हो। वो खबीर है, वो लतीफ है, वो अलीम है, वो दिलों के भेद को जानता है, तुम नहीं जानते वो जानता है, उससे कोई चीज पिना और छुपी भी नहीं है, कोई चीज उससे बोझल नहीं है। इस तरीके से मुख्तलिफ अंदाज में अल्लाह के इल्म का जिक्र किया गया। अल्लाह ताला सारी चीजें जानता है और ये अल्लाह से डरने की बात है। अल्लामा शंकी जी ने कहा कि फर्ज करो कि एक बादशाह, उसका दरबार लगा है, उसके बगल में उसकी बेटी, उसकी बीवी मलिका बैठी हुई है। एक आदमी उसके दरबार में आता है, उसको पता है कि बादशाह गलती करने वाले को बहुत सख्त सजा देता है, बड़ा गयूर है, तो क्या बादशाह के मौजूद होते हुए उसकी इस सिफत को जानते हुए कि बादशाह मुझे देख रहा है, वो बादशाह के देखते हुए सामने मलिका पर, उसकी बेटी पर गलत नजर डाल सकता है? कि बादशाह देख रहा है और बहुत सख्त है, कोई गलती करने वाले को छोड़ता नहीं है, ये जानता है। ऐसा जानने वाला शख्स बादशाह के देखते हुए उसकी बेटी या बीवी पर बुरी निगाह डालेगा, बदतमीजी करेगा? नहीं कर सकता ना। तो अब ऐसे ही आप इसको देखेंगे, जब बंदे को यह मालूम हुआ कि अल्लाह हमको देख रहा है हर जगह, और वो अल्बहार है, सुल्तान है, खालिब है, जबरदस्त है, वो जब पकड़े तो दुनिया की कोई ताकत बचा नहीं सकती। अल्लाह हमें हर वक्त देख रहा है, तो हम कितनी भी तन्हाई में हो, रोजा है तो गले से कतरा पानी का कतरा नहीं उतारेंगे, कहीं भी अकेले हो गुनाह का मौका मिल रहा है, चोरी कर सकते हैं नहीं करेंगे, जिना कर सकते हैं नहीं करेंगे, तन्हाई में है मोबाइल में गंदी चीजें देख सकते हैं। नौजवान को अगर आपने ये सिखा दिया, तौहीद मजबूत बना दी, तो वो आज नौजवान जो फहाशी बेहयाई और गंदे काम कर रहा है, चोरी छुपे से जो इसको बांच के लड़ाता है, ये चीजें नहीं करेगा। तो लोगों को बचाने के लिए, लोगों को अच्छा बनाने के लिए अल्लाह ताला के ताल्लुक से ये सही इल्म कि अल्लाह ताला हर चीज को जानता है, कायनात की कोई जगह कोई मकाम ऐसा है ही नहीं जहां आप अल्लाह से छुप जाओ। लुकमान ने अपने बेटे को कहा, इन्ना इन्तको मिस्काल हब्बतिन मिन खर्दलिन फतकुन फी सर्रतिन याति बिहा, अगर एक राई के दाने के बराबर, जर्रे के बराबर भी कोई तुम बुराई करोगे और वो किसी चट्टान के अंदर होगा, अल्लाह उसे भी ले आएगा। अल्लाह से कोई चीज छुप नहीं सकती, अल्लाह की शान है। अब दुनिया में जिन लोगों को पूजा जाता है, रामचंद्र जी को पूछते हैं हमारे यहाँ, जय श्री राम का नारा लगवा रहे हैं, लोगों से लगा रहे हैं, उनका वाक्य वो खुद ही बयान करते हैं कि रावण आया, सीता को ले गया, राम को खबर नहीं थी। उनकी किताब में, उनके किस्से में टीवी चैनल पे बताते हैं, उनकी किताब में लिखा है कि जब वो लेके चला भी गया, हनुमान से मदद मांगी, जब दूसरे से मदद मांग रहे तो कैसे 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 उज्जैनी हुए, उनको खुद मदद की जरूरत है। अब जब श्रीलंका जाना है तो पसाहिल में जाके खड़े हैं, तीन दिन गुजर गया, गुस्सा आया, तीर में आग लगाई कि मैं बहरे अरब बहरे हिंद को जो है जला दूं, ये रास्ते में मुझको रुकावट बन रहा है। तो समंदर ने कहा, उनकी किताब में रामायण में समंदर ने कहा कि तुम मुझ पर क्यों गुस्सा हो रहे हो, मुझे क्यों जला रहे हो? अरे तुमको बोले कहा मेरे रास्ते में तो रुकावट है, तो कहा तुम्हारे जो हनुमान की फौज साथ लाए हो उसमें नील और नार नाम के दो बड़े बड़े बंदर हैं, उनसे कहो वो बड़े बड़े पत्थर चट्टान उठा के लाएंगे और यहाँ बिछा देंगे, पुल बन जाएगा, इसे चले जाना। नील नार को बुलाएगा, हाँ ऐसा कर सकते हैं, बात करो। तो समंदर बताया राम जी को, उनको पता ही नहीं कि मेरी फौज में ऐसे लोग हैं जो ये कर सकते हैं। आपको याद होगा कुछ पीछे चंद सालों पेशतर जब कांग्रेस की हुकूमत थी, तो जुनूबी हिंद में मतलब ये उसने मशरू बनाया था, प्रोग्राम बनाया था कि जो समंदर है सब साउथ का, उसको साफ करके जहाजों के लिए रास्ता बनाया जाए ताकि हमको आमदनी हो। इसके लिए उन्होंने पिटीशन भी दाखिल की थी सुप्रीम कोर्ट में। तो हिंदू फिरका परस्त ने कहा कि नहीं, वो राम जी की निशानी है, राम सेतु है, राम पुल, लिहाजा हम उसको तोड़ने नहीं देंगे। आपके यहाँ तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर थे कोरोना गांधी, उसमें उन्होंने मुनाजरे का चैलेंज किया था, उन्होंने कहा था कि राम पैदा ही नहीं हुआ, कोई आए उनसे बात कर ले, मैं तैयार। लेकिन अचानक वो मौजू गायब हो गया, सुप्रीम कोर्ट से पिटीशन निकाल ली गई, उस मौजू पे कोई बात ही नहीं हो रही है। क्यों? अगर ये बात साबित हो जाती कि राम पैदा ही नहीं हुए तो राम मंदिर का झगड़ा भी परेशानी में आ जाता, तो इसको गायब कर दिया गया। तो मैं यहां ये पेश कर रहा हूं कि राम जी के वाक्यात और दूसरों के वाक्यात, अल्लाह के रसूल हज़रत ईसा के वाक्यात और दूसरे वाक्यात गौर कीजिए, ये तमाम चीजों का इल्म नहीं रखते थे।
अब आप अगर मुसीबत में हैं, परेशानी में हैं और आप किसी को पुकार रहे हैं कि मेरी मदद करो, जब उसको मालूम ही नहीं है तो आपकी मदद क्या करेगा। सीता को उठा लिया गया, राम ने मदद नहीं की। अब आज कोई हिंदू कह रहा है उसे पूछे कि आप अगर राम जी को पुकार रहे हो तो आपकी पुकार को वो सुन रहे हैं, सीता जी की पुकार नहीं सुन पाए, अपनी बीवी को नहीं बचा पाए तो आपको बचाएंगे? कोई गुस्सा ही नहीं है आपके वाक्यात के तनाजुर में अपनी शौरी तौर पर पैदा होने वाला एक फितरी सवाल है, मंतिकी सवाल है। ये अल्लाह की शान है, तनहा परवरदिगार रब्बुल आलमीन ऐसा है कि कायनात की कोई भी चीज, एक बाल बराबर चीज भी उससे छुपी भी नहीं है। यहाँ एक वाकया बयान कर दूं, बहुत मुख्तसर में मैं बात को समेट दूंगा इंशाल्लाह, के शेख अब्दुल रज़ाक ने जिक्र किया है अपने किताबचे में, जिसका मैंने हवाला दिया था और तर्जुमा किया। वो इस तनाजुर में कि रशिया के कुछ तलबा ने जब ये वाकया पढ़ा तो उन्होंने हाशिए में लिखा था, कहा कि उस वक्त हमारे दिमाग में दलील नहीं आई जब हमारे असाथा रशिया में ये कहते थे कि कायनात का कोई बनाने वाला रब है ही नहीं। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने वाकया पेश किया कि एक वाकया बयान किया जाता है, बाज़ उलमाए सलफ ने नकल किया कि एक शख्स ने कहा कि मैं भी उन चीजों को पैदा कर सकता हूँ, अल्लाह ताला ही खालिक नहीं है, मैं भी खालिक हो सकता हूँ। तो लोग इकट्ठा हो गए, भीड़भाड़ भी, कहा कैसे, कहा मैं उसका सबूत दो। तो कहा ठीक है, गोश्त का एक लोथड़ा लाओ। गोश्त का लोथड़ा लाया गया, उसमें उसने छुरी से कुछ चरखे लगाए काट दिया, और जानवर का इलीद जिसको हमारे यहाँ गोबर कहते हैं, वो गोबर लेके उसके लीद लेके उस गोश्त के टुकड़े पर भर दिया, लगा दिया, और एक बर्तन में उसको रख के बर्तन को बंद कर दिया, सील लगा दी। और एक आदमी के हवाले क्या कहा कि तीन दिन बाद जितने लोग यहाँ है सब इकट्ठा हो और मैं भी आऊंगा, फला फला वक्त हम इकट्ठा होंगे, मैं आपको बताऊंगा कि मैं खालिक हूँ, मैं भी पैदा कर सकता हूँ। तीसरे दिन आए, डब्बा खोला गया तो उसमें सब कीड़ियां पैदा हो गई थी। तो उसने कहा देखो इन कीड़ियों को मैंने पैदा किया, बनाया, मैं भी खालिक हूँ। तो वहां मौजूद लोगों में से एक शख्स ने सवाल किया कि ये जो कीड़ियां हैं इनकी तादाद कितनी है, आप बता सकते हैं, आपके आपने पैदा किया ना ये, हाँ कितनी तादाद है, नहीं मालूम, इसमें नर कौन है मादा कौन है जानते हो, नहीं नहीं मालूम, अच्छा ये कितनी देर तक जिंदा रहेंगे मालूम है, कब मर जाएंगे, नहीं नहीं मालूम। तो फिर तू खालिक कैसे, वो खालिक कैसे हो सकता है जिसको ये पता ही ना कि इनकी हकीकत क्या है, कितना जिएगी, ये नर है ये मादा है। अल्लाह तबारक व तआला हर चीज को जानता है, उसने कहा वह अहसा कुल्ल शयइन अदला, उसने कायनात की हर चीज को गिन रखा। ये हमारे यहाँ अभी साइंस वाले अगर कोई होगा केमिस्ट्री वाला है तो बताएंगे कि एक गुब्बारे में हवा के जो ज़र्रात होते हैं ना, इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन प्रोटॉन क्या क्या नाम देते हैं, तो वो कई कई मिलियन होते हैं। एक बारिश लगे एक गुब्बारे में 13 मिलियन 17 मिलियन से ज्यादा होते हैं, जो भी तादाद हो। ये हमारे एक कमरे में कितने मिलियन होंगे, हमारा कैलकुलेटर और कंप्यूटर गिनने जाएगा सिर्फ एक कमरे में। दुनिया में कायनात में कितनी चीजें हैं, कितने जरासीम हैं, कितने पेड़ हैं, कितने पेड़ों के जर्रात हैं, कितनी जड़ें हैं, एक इंसान के कितने बाल हैं, हम यहाँ मौजूद है हमारे कितने बाल हैं, सर के बाल, बगल के बाल, जिस्म के बाल और बहुत सारे बाल, ये कितनी चीजें हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हर चीज को गिन रखा है, मिट्टी के जर्रात को है कोई भी चीज, सब गिने भी हम गिन नहीं सकते। अल्लाह का इल्म कितना वसी है, या अलम बाबाइन वमा खल्फ और अल्लाह के इल्म का इहाता करने वाला कोई नहीं है, अल्लाह का गैबियत को इसी इल्म की बुनियाद पर अल्लाह ने हर इंसान के हर मखलूक की तकदीर लिखी है, कायनात अज़ल से सब कलम को पैदा किया तो कह दिया सारी होने वाली चीजों को लिखो और अल्लाह ने उसको तलकीन कर दी। तो अल्लाह तबार में यही तकदीर का आपको हमको जवाब भी मिलता है। कुछ लोग कहते हैं ना कि पहले से तकदीर में लिखा है और मैं गुनाह कर रहा हूँ तो मेरा क्या जुर्म है, तो उसका जवाब सिंपल सादा मुख्तसर ये है कि पहले से तकदीर में लिखा है, इसलिए आदमी कुफ्र शिर्क ज़िना चोरी नहीं कर रहा है, बल्कि अल्लाह को पहले से मालूम था कि ये बंदा ये करने वाला है इसलिए लिखा है, पहले से मालूम था। तो तकदीर अल्लाह का इल्म है, रवाफिज अल्लाह की तकदीर का इनकार करते हैं, कदरिया इनकार करते हैं, बहुत सारे लोग सवाल उठाते हैं तो ये अल्लाह की तौहीद को उसके इल्म का इनकार करते हैं। मंजल लसी अशफाउ يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. उसकी कुर्सी ने आसमानों और जमीन को घेर रखा है। कुछ लोगों ने कहा कुर्सी का माना इल्म, उसने कहा इक्तदार, जैसे मौलाना अबू आला मौदूदी जैसे लोग कहते हैं, लेकिन ये सही नहीं है। कुर्सी अपने असली माना में है। हज़रत जाबिर की एक रिवायत है कि अगर कुर्सी के सामने सातों आसमान कुर्सी में डाले जाए तो ऐसा होगा कि एक बड़ी ढाल के अंदर सात अंगूठियां डाली गई,
इतनी बड़ी कुर्सी होगी, सोचिए। ढाल समझते हैं, ढाल जंग में जो है वो वार को रोकने के लिए जो एक दायरा नुमा होता है या कुछ और भी शक्ल में होती है, तो एक ढाल के अंदर सात अंगूठियां डाली जाए, सातों आसमान अगर कुर्सी में रखे जाए तो वो ऐसे ही होगा जैसे एक ढाल में सात अंगूठी डाली गई और कुर्सी को अल्लाह के अर्श पर रखा जाए, कुर्सी को अल्लाह के अर्श पर रखा जाए तो ऐसे होगा एक बड़े मैदान में एक अंगूठी डाली गई। अर्श कितना बड़ा है, एक बच्चों से सब सवाल किया जाता है अकीदे में कि कायनात में जो मखलूकात है उनमें सबसे बड़ी मखलूक कौन सी है, क्या जवाब है उसका? मैंने बताया सबसे बड़ी मखलूक अर्श, रहमान का अर्श है। कितना बड़ा है, हमारी दुनिया कितनी बड़ी है, सूरज दुनिया से कई लाख गुना बड़ा, हमारे कहकशा में जो गैलेक्सी है, जो एक लाइन दिखती है उसमें ऐसे ऐसे सितारे हैं जो उस सूरज से कई कई करोड़ गुना बड़े हैं। और पहले मैंने पढ़ा था इंटार्स और बेटलगेज, हमारी कहकशा में दो ऐसे सितारे हैं कि अगर सूरज को उस पर रखा जाए तो सूरज के बराबर 6 करोड़ सूरज उस पर रख सकते हैं। कितने? एक सितारे में 6 करोड़ सूरज, ये एक इंटार्स, एक बेटलगेज, ऐसे कितने सितारे हैं नहीं मालूम, ऐसी कहकशाएं तो आसमान में कितनी है नहीं मालूम, ये आसमान के अंदर इतनी बड़ी बड़ी चीजें हैं। तो आसमान कितना बड़ा है, आसमान को कुर्सी में डाले तो वो ढाल में अंगूठी है, कुर्सी कितनी बड़ी है, कुर्सी को अर्श में डाले तो वो मैदान में अंगूठी की तरह है, अर्श कितना बड़ा है। अब जब ये चीजें इतनी बड़ी बड़ी है तो इन चीजों का बनाने वाला, इनको संभालने वाला, इनका चलाने वाला कितना बड़ा है? अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। गौर कीजिए, ये अल्लाह की तौहीद की दलील है। और वक्त नहीं है, ज्यादा हो गया, आखिरी जुमला के वसे कुर्सी है, उसकी कुर्सी ने आसमान और जमीन को घेर रखा है, वला यकूनु हिफ्ज़ुहुमा, और अल्लाह को उसके इन दोनों की आसमान और जमीन की हिफाजत, आसमानों और जमीन की हिफाजत अल्लाह को तकाती नहीं है। ये अल्लाह की कुदरत कामिला का बयान है। हम जैसे कि मैंने कहा था ना, 20 किलो 40 किलो 100 किलो उठाते हैं, 10 मिनट के बाद नहीं उठा सकते, हम थक जाते हैं। अल्लाह ताला किसी काम के करने से थकता ही नहीं, लिहाजा उसको आराम की जरूरत ही नहीं है। वला यकूनु हिफ्ज़ुहुमा, यहाँ एक बड़ा अच्छा अकीदे का कायदा था कि कुरान हदीस में जहां भी ये कहा जाता है कि अल्लाह ऐसा नहीं है, ये याद रखिएगा, तशरीह किसी और वक्त लंबी छोड़ी, कि जब कहा जाता है ऐसा नहीं है तो नहीं कहने में उसकी जिद वाले सिफत की का कमाल बयान होता है। यानी जिस सिफत के बारे में कहा जाता है कि अल्लाह ऐसा नहीं है, वो ऐब होता है, उस ऐब के मुकाबले में जो खूबी होती है उस खूबी का कमाल उससे साबित होता है। जैसे जब ये कहा जाता है कि अल्लाह जाहिल नहीं है, इसका मतलब अल्लाह जहालत की इल्म है, इल्म में कामिल है, अल्लाह किसी पर जुल्म नहीं करता, जुल्म की सिफत क्या है, इंसाफ, अदल, इसका मतलब अल्लाह जुल्म नहीं करता, मतलब अदल में कामिल है, अल्लाह को नींद और रोग नहीं आती, मतलब अल्लाह हय होने में और कय्यूम होने में कामिल है। समझ में आ रही है बात? वला यकूनु हिफ्ज़ुहुमा, तो उसको थकता नहीं है, मतलब उसकी कुदरत कामिल है। जितनी लंबी चौड़ी बात करें कम है, अल्लाह का सबसे ऊंचा और बलंद होना कई तरह से है, मकान में सबसे ऊंचा है, अर्श के ऊपर जात से मुस्तवी है, मकाम और मर्तबे में सबसे ऊंचा है, और इस माने में भी सबसे ऊंचा है कि उसका पूरी कायनात पर कहर है, तसल्लुत है, इख्तियारात है, तो हर एतबार से अल्लाह के लिए उलू साबित है और वो हर एतबार से अजमत वाला है। ये इसीलिए अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है। इन मजामीन की गहराइयों में जाइए तो मालूम होगा कि आयतुल कुर्सी कितनी अजीम शान आयत है जो अल्लाह की तौहीद को बयान करती है। अब यहाँ शेख ने जो आखिरी बात कही है, 2-4 मिनट में हम उसको समेटें, कि हमारे लिए जरूरी है कि हम तौहीद का भरपूर इहतमाम करें। इस उम्मत ने, शेख के जुमले बहुत अहमियत के हामिल है, इस उम्मत ने जब तौहीद को जाया किया तो अल्लाह ताला ने यहूद नसारा मजूस कम्युनिस्ट और दूसरे मुसलमानों के दुश्मनों को मुसलमानों पर मुसल्लत कर दिया। जब इन्होंने तौहीद को जाया किया, अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों पर उस वक्त ज़िल्लत डाल दी जब तौहीद से दीन की बुनियाद से ये हट गए। अल्लाह का रसूलुल्लाह सल्लम का इरशाद है, जब तुम ईना की बै करोगे चालबाजियों के साथ, हराम को हलाल, हलाल को हराम बनाने वाली, हाँ, और तुम गाय के दुमों के पीछे लग जाओगे, केश काश्तकारी, खेती बाड़ी, हाँ, और खेती पर खुश रहोगे और अल्लाह के रास्ते में जिहाद और कोशिश को तर्क कर दोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर जिल्लत को मुसल्लत कर देगा, यहाँ तक कि तुम उससे निकल जाओ और अल्लाह के दीन की तरफ और पलट आओ। शेख आगे कहते हैं कि आज मुसलमानों में बहुत सी दावतें हैं, तहरीकें हैं, मुख्तलिफ किस्म के मसलक हैं जो काम कर रहे हैं, लेकिन ये मसलक और ये लोग तौहीद की दावत नहीं देते, दूसरी दावतें देते हैं, कोई फजाइल, कोई हुकूमत की बात कर रहा है, कोई कोई और बात कर रहा है।
तौहीद की दावत नहीं देते। हर एक हर ग्रोह ऐसा है कि उसके पास अपना उसूल है, अपना मनहज है, और उसका वो मनहज अल्लाह के मनहज और रसूल के मनहज से अलग अलग है। वो यदरु इलैहि मुखालिफन, ये उसकी तरह दावत देता है अल्लाह की किताब और उसके रसूल की सुन्नत की मुखालफत करते हुए, अंबिया और सहाबा के मनहज की मुखालफत करते हुए। आप गौर करें कि नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल सिर्फ तौहीद की दावत दी। हाँ, और ये आज के लोग कहते हैं कि ये सलफी और अहले हदीस तौहीद की दावत देते हैं। हम लोग जो है ये लोग अहले कुबूर से लड़ते हैं और हम अहले कुसूर से लड़ते हैं, हुकूमत वालों से लड़ते हैं। हाँ, चुनांचे आप बताइए कि इनका ये जुमला क्या ये बता रहा है कि इनकी दावत अंबिया की दावत से ज्यादा बेहतर है? हाँ, लिहाजा मैं तुम सब, असल में इसी वजह से अल्लाह की तरफ से इनको मदद नहीं मिलती। अल्लाह ने कहा वलौ कातलकुम अल्लज़ीना कफरु, अगर काफिर लोग तुमसे किताल करेंगे भी, जंग करेंगे भी, लवल लहुल अदबार, तो पीठ फेर कर भागेंगे, तो मला यजिदूना लवलिय वला नसीरा, फिर अपना कोई दोस्त मददगार और निगरान नहीं पाएंगे। सुन्नत अल्लाह, ये अल्लाह की सुन्नत है। अगर हम ईमान पर रहे, तौहीद रहे, तो अल्लाह ताला का ये वादा है। अभी हमने सूरह आल इमरान सुनी ना, उसमें भी ये जुमला इस तकरीबन ऐसा ही जुमला है कि अगर काफिरों से तुम्हारी मुठभेड़ हो भी गई तो नतीजे में वो भागने पर मजबूर होंगे। कब? जब तुम तौहीद पर रहोगे। क्यों? इसलिए कि अल्लाह की मदद आएगी। ये अल्लाह की सुन्नत है अल्लाह अहले तौहीद के लिए, अंबिया के मुत्तबईन के लिए। रहे आज के मुसलमान, तो हम देख रहे हैं शेख ने बहुत दर्दअंगेज बातें कही हैं आगे, कि हम देख रहे हैं कि हर जगह पर मुसलमान शिकस्त से जो चार है, रुसवाई और जिल्लत से दो चार है, आर का शिकार है। अफगानिस्तान का हाल देखिए, चेचनिया का, ये कई साल पहले का है, अफगानिस्तान का, चेचनिया का। हाँ, ये मदद उस वक्त, मदद के मुस्तहिक उस वक्त होंगे मुसलमान जब अल्लाह ताला के इस वादे पर उतरेंगे कि अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा, यानी अल्लाह के दीन की मदद करोगे। और अल्लाह के दीन की बुनियाद जो है वो तौहीद है, वतनियत नहीं है, अपने खानदान कुंबे इलाके और फना और फना चीज के लिए लड़ना नहीं है, बल्कि अल्लाह की तौहीद के लिए लड़ना है। आज हमारे मुसलमानों में कुछ ऐसे हैं जो कहते हैं कि तौहीद को छोड़ो, मिल जाओ, मिलाद फातिहा खुद भी करो, एक हो जाओ। कुछ कहते हैं कि नसारा हमारे भाई हैं, कुछ कहते हैं ये इख्वानियों की बात है, कि यहूद दो तरह के हैं, एक यहूद असली है, एक यहूद सहयोनी है। सहयोनियों ने फलस्तीन पर कब्जा कर रखा है और उनके अंदर ये खराबियां हैं, बाकी दूसरे यहूद हमारे भाई हैं, वगैरह वगैरह। जबकि कुरान कहता है कि यहूदी और नसारे तुमसे राजी नहीं होंगे जब तक तुम उनकी मिल्लत की पैरवी न कर लो, वो तुम्हारे दुश्मन है। चुनांचे अल्लाह के नजदीक हकीकी दीन इस्लाम है। हाँ, और खातिमुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इसको मानना चाहिए। नक्शबंदिया, चिश्तिया, कादरिया और फना मसलक की तरफ निस्बत, ये सब गुमराह तरीके हैं। अल्लाह तबारक व तआला का जो दीन हक है उसी को, रसूल के तरीके को हमें मजबूती से पकड़ना चाहिए। हाँ, और उसको हकीकत में सही ढंग से समझना चाहिए, और हम पर वाजिब और फर्ज है कि इस हकीकत को अच्छी तरह जान ले, इसको मजबूती से पकड़ ले। अल्लाह की कसम, अगर लोग अल्लाह के दीन की तरफ और पलट जाए तो अल्लाह ताला यूरोप और अमेरिका के मुकाबले में भी मुसलमानों को फतेह देगा। चाहे जाहिर में हम तरक्की याफ्ता ना कहलाते हो, कितने भी सादे और बेसहारा और बेबस नजर आते हो तादाद के एतबार से, वसाइल के एतबार से, लेकिन अगर हम अल्लाह के दीन की तरफ पलट जाए, तौहीद को इख्तियार कर लें, तो दुनिया की कोई ताकत हमारा बाल बिगा नहीं कर सकती। अल्लाह ताला का वादा है वो अल्लज़ी अरसल रसूलहु बिलहुदा वदीन हक लियुज़हिरहु अला दीनि, वही है जिसने अपने रसूल को हिदायत और दीन हक के साथ भेजा ताकि तमाम अदियान पर इसको गलबा दे दे, चाहे मुशरिकीन इसको ना पसंद करें। ये वही लोग हैं, आप देखिए सहाबा किराम को अल्लाह ने यही वादा किया था, जब वो सही दीन पर कायम हुए, तौहीद को इख्तियार किया, तो देखते ही देखते दुनिया पर छा गए। असहाब मोहम्मद को अल्लाह तबारक व तआला ने और उनके दीन को दुनिया पर गालिब किया, जैसा कि अल्लाह ने सूरह नूर में वादा किया था, वअल्लाहुल्लज़ीना आमनू वअमिलुस सालिहात, तुम्हें से जो लोग ईमान वाले हैं और अमल सालेह करने वाले हैं, अल्लाह ने उनसे वादा किया है कि जमीन में उनको खिलाफत देगा। खिलाफत हमारे लिए कायम करने की, हमारे लिए टारगेट बनाने की चीज नहीं है दावत में, जैसा कि आज हिजबुत तहरीर इख्वान मुस्लिमीन के हमारे नौजवान जो है ये कहते हैं खिलाफत कायम करना कायम, ये अल्लाह का वादा है। आप ईमान और अमल सालेह इख्तियार कर लो, अल्लाह खिलाफत देगा, ये कुरान कह रहा है। हाँ, तो और तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को, जिसको अल्लाह ने तुम्हारे लिए पसंद किया है, उसको तमकनत और मजबूती देगा, और तुम्हारे खौफ के बाद अमन की हालत बदल देगा। हाँ, कि वो मेरी इबादत करते रहें और मेरे साथ किसी को शरीक न ठहराए, इस शर्त के साथ, मतलब ये चीज कायम रहेगी तो अल्लाह ताला गलबा देगा। ये सिफात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबाए किराम में मौजूद थी, लिहाजा अल्लाह ने उन्हें गलबा दिया। आज हम दुनिया में मुसलमानों को देख रहे हैं, ये इन्होंने नाम लिया है कि हम फलस्तीन में देखते हैं, वहां हमास है, वो इख्वानी है, रवाफिज है,
हम उनकी तारीफ कर रहे हैं। ये इन्होंने कहा कि देखिए ये वानी जो है वो ईरानी हुकूमत का तबला बजा रहे हैं, अर्दगान का तबला बजा रहे हैं। वो अर्दगान जो है वो तैयब अर्दगान कबर में जाके अपनी इंतखाबी मुहिम शुरू करता है, तसव्वुफ को आसरा देता है, रूस से और इसराइल से जो है मुआहदा करता है। ईरान जो है वो पूरी इस्लामी तारीख में आप देखेंगे कि अहले तौहीद का दुश्मन रहा है और उसने शिर्क को इख्तियार किया है। उनके यहाँ शिर्कियात की इजाजत है। अबू लुलू फिरोज जिसने उमर का कत्ल किया था उसके मकान को उन्होंने काबा की तरह मुकद्दस बना के ईरान में बनाया है, जहां लोग जाके तवाफ करते हैं, और उनके यहाँ बहुत से शिर्क पाए जाते हैं, वो शिर्क करते हैं। हमास जमात इस्लामी उसकी तारीफ करती है। आयतुल कुर्सी का सबक अंबिया की दावत सामने रखी और बताइए कि अगर हम फलाह निजात और गलबा चाहते हैं तो क्या मुशरिकीन की तारीफ और शिर्क के साथ हमको अल्लाह की मदद मिल सकती है, हम कामयाब हो सकते हैं। ये शेख ने कहा कि ये इख्वान उनका तबला बजाते हैं, इन गुमराह हुकूमत जो ईरान की है, जो कि यहूद और नसारा से ज्यादा गुमराह है। ये दलाइल से उलमाए उम्मा ने साबित किया है कि रवाफी जो है यहूद और नसारा से ज्यादा गुमराह है, और हमारी तारीख कदीम इस पर शाहिद है। इन सब के बावजूद हमारे बहुत सारे लोग उनके पीछे चलते हैं और अहले तौहीद सऊदी अरब उनकी मुखालफत करते हैं, उनकी कोई गलती हो जाए तो उसको शिर्क से बढ़ावा देते हैं। उस बुनियाद पर ये जानते ही नहीं कि दोस्ती और दुश्मनी की बुनियाद क्या है, ये तौहीद ही दोस्ती दुश्मनी की बुनियाद है। जो तौहीद वाला है हमारा भाई है, जो शिर्क वाला है वो हमारा भाई नहीं है। तो शिर्क करने वालों की आप तायद कर रहे हो, तौहीद वालों की आप मुखालफत कर रहे हो। चुनांचे हमास पर वाजिब है, शेख कहते हैं कि वो रवाफी से ताल्लुक न रखें, दुश्मनों का आलय कहा ना बने, और जरूरी है कि कोई भी दावा जो है दुनिया में अगर कामयाबी से हमदनान करना है तो वो जो है तौहीद को बुनियाद बनाए। आगे इन्हीं बुनियादों को बयान करते हुए शेख ने बहुत कीमती बातें कही और कहा कि हम पर जरूरी है कि तौहीद सीखें, अल्लाह और रसूल की दावत जो तरीका बताया गया है उसको सीखें, तो हमको दुनिया में इज्जत और कुव्वत हासिल होगी। दीन तौहीद ही नहीं, दुनिया जितनी भी इबादत है, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, सारी चीजें कुरान और हदीस से लें जो असल दीन का माखज़ है, और उस पर फिर सख्ती से अमल करें, तो ये यकीनी है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारी मदद करेगा, मुसलमानों को जिल्लत व खारी के दार से निकालेगा। और फिर आखिर में इन्होंने ये कहा कि खास तौर से मैं नौजवानों से कहूंगा कि असल दीन को मोतमद और सिका उलमा से हासिल करें, फना और फना से नहीं। जो दानिश्वर है मशहूर हो गए, उनको इतने लाइक करने वाले हैं जिनको यहूद और नसारा लॉन्च करते हैं, उनके पीछे ना भागें। काबिले एतमाद उलमा से दीन को सीखें, और उस दीन की बुनियाद ये आयतुल कुर्सी में सिमटी हुई है। अल्लाह तबारक व तआला हमें अपनी तौहीद को समझने और उसके तकाजों को पूरा करने की तौफीक अता फरमाए, और उसके जरिए दुनिया और आखिरत के हर किस्म के फितने और अज़ाब से महफूज रखे। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।